दोस्तों, क्या सच में बिना डेटा केबल के मोबाइल चार्ज हो सकता है? यह बंदा YouTube पर एक वीडियो देखता है जिसमें दिखाया जाता है कि बिना वायर के मोबाइल चार्ज हो सकता है, लेकिन इस बंदे को उस वीडियो पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं होता, तो ये भी अपने फोन के डाटा केबल को दोनों तरफ से काट देता है। इसके बाद एक हिस्सा मोबाइल में और दूसरा हिस्सा चार्जर में लगा देता है और दोनों को सफेद पेपर पर रख देता है। लेकिन दोस्तों, क्या मोबाइल चार्ज होगा या नहीं? लेकिन उसे देखने से पहले इंडिया वाले वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। अगर आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रिमिक्स में जाके यूज दिस साउंड पे क्लिक करते हैं तो ये मैजिक होने लगेगा।